माता पार्वती की चीख निकल गई जब उन्होंने देखा कि एक गुस्से से पागल राजा ने महादेव की गर्दन पर अपनी तलवार टिका दी है। वो राजा बाहर निकल, मेरी बेटी की इज्जत से खेलने की यही सजा है। आज तेरा सिर काट कर ही दम लूंगा। जी हाँ, एक पिता ने साक्षात शिव को मौत के घाट उतारने की कसम खा ली। आखिर क्यों एक राजकुमारी आधी रात को एक अनजान प्रेमी से मिलने जंगल जाती थी? क्यों उसने महलों का सुख छोड़कर एक पत्थर को अपना पति चुन लिया? वजह जानकर आपका कलेजा मुंह को आ जाएगा। यह कहानी है राजकुमारी चंद्रावती की। वह दुनिया की सबसे खूबसूरत राजकुमारी थी, लेकिन उसने कसम खाई थी कि वह किसी इंसान से शादी नहीं करेगी। वह रोज रात को चुपके से महल की दीवार फांदकर घने जंगलों में चली जाती थी। जब राजा को यह पता चला तो उसके पैरों तले जमीन खिसक गई। उसने सोचा, मेरी बेटी किसी साधारण इंसान के साथ मुंह काला कर रही है। राजा ने अपने सबसे खतरनाक जासूस पीछे लगा दिए। जासूसों ने खबर दी, महाराज, राजकुमारी जंगल में एक काले पत्थर के साथ घंटों समय बिताती है और उसे अपना सब कुछ मानती है। राजा गुस्से में अंधा हो गया। एक काली अमावस्या की रात राजा हाथ में नंगी तलवार लेकर जंगल पहुंचा। उसने देखा कि चंद्रावती एक झाड़ी के पीछे किसी के सामने झुकी हुई है। राजा को लगा वही उसका प्रेमी है। उसने आप देखा न था चिल्लाते हुए अपनी तलवार उठाई और पूरी ताकत से उस आकृति पर वार किया। जैसे ही तलवार चली, एक जोरदार धमाका हुआ। तलवार उस आकृति यानी शिवलिंग से टकराई, लेकिन शिवलिंग टूटा नहीं। सामने साक्षात महादेव खड़े थे। उनकी आंखों में क्रोध था, लेकिन चंद्रावती उनके चरणों में गिर गई और बोली, पिताजी, ये कोई पत्थर नहीं है, ये सृष्टि के मालिक हैं। मैंने इन्हें अपना पति चुना है। राजा का अहंकार मिट्टी में मिल गया। उसे समझ आया कि उसकी बेटी कोई पाप नहीं बल्कि महाभक्ति कर रही थी। महादेव ने राजा को माफ किया और चंद्रावती को मल्लिका का नाम दिया। इसीलिए आज उस जगह को मल्लिकार्जुन कहा जाता है। वहाँ आज भी वो पर्वत मौजूद है जहाँ एक राजकुमारी ने महादेव को मजबूर कर दिया था कि वे वहीं बस जाएं। ये मंदिर इकलौता ऐसा ज्योतिर्लिंग है जहाँ शिव और शक्ति दोनों साथ विराजते हैं। भक्ति में वो ताकत है कि वो साक्षात ईश्वर को भी आपका अपना बना देती है। अगर आप भी महादेव के सच्चे भक्त हैं और उनकी इस बेटी के बलिदान का सम्मान करते हैं तो कमेंट में हर हर महादेव और जय माता पार्वती जरूर